सर्दी और खांसी को बिना दवाई के ठीक करने के लिए 10 से 15 पत्ते तुलसी के और 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा लेकर उसे अच्छे से कूट ले और इसे 3 से 4 लीटर पानी में उबाले और इस पानी को दिन भर 1 घंटे में 1 गिलास पानी करके पिए। और इसमें सुबह 1 छोटे गिलास पानी में 1 चुटकी नमक, 1 चुटकी हल्दी और 1 फिटकरी का छोटा टुकड़ा घुमाकर इस पानी को सुबह और रात को पिए। तुलसी और दालचीनी के पानी में एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण यह गले के इन्फेक्शन को खत्म करता है और कफ को डिजोल्व करके बाहर करता है। ये इम्यूनिटी को बढ़ाता है। लगातार 5 से 7 दिन पानी पीने पर आप इसको बिना दवाई के सर्दी खांसी को ठीक कर पाएंगे।